एक दिन एक भूखा किसान खेत में बैठा था, पर फिर भी उसने अपने खाने में से थोड़ा हिस्सा एक कबूतर को खिला दिया। कबूतर बहुत खुश हुआ और उड़कर गया। कुछ दिनों बाद वह लौटा और किसान के खेत में एक सेब का पेड़ लगा दिया। समय बीता, पेड़ बड़ा हुआ, लाल लाल सेबों से लद गया। कबूतर ने टोकरी में सेब भरे, ट्रैक्टर में लादे और किसान के पास ले गया।